अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। मैं हूं अबू बकर और आप देख रहे हैं बेस्ट ऑटो सोल्यूशन। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास निसान पाथफिंडर 2013 मॉडल है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी के अंदर गाड़ी का स्विच ऑन नहीं हो रहा, और इग्निशन स्विच ही ऑन नहीं हो रहा, और ना ही क्रिंकिंग वाले मोड में तो बाद में जाती है, लेकिन गाड़ी के अंदर जो है स्विच ऑन नहीं हो रहा। आप देख सकते हैं कि गाड़ी के अंदर सिर्फ सिक्योरिटी की लाइट जो सी वो ब्लिंक कर रही है। तो एक की हमारे पास है अभी, ठीक है जी। तो ये हमारा स्विच है, इग्निशन स्विच, पुश स्टार्ट है ये, यानी कि मीटर के अंदर कोई मूवमेंट नहीं हो रही, सिर्फ सेफ्टी जो सिक्योरिटी की लाइट है उसके अलावा, ठीक है जी। तो यही फॉल्ट है जिसकी वजह से ये सारा कुछ खोलना है। तो काफ़ी भाई इसके ऊपर टाइम दे चुके हैं गाड़ी के अंदर। तो अभी हमारे पास है, तो हम देखते हैं इसका हमें क्या करना है और क्या सलूशन निकलता है। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ, देखते हैं इंशाल्लाह हल निकालते हैं इसका। तो असल में ये प्रॉब्लम जो सा वो ऐसे आया है फ्रेंड्स के गाड़ी के अंदर गाड़ी को जो सा है ना, कस्टमर ने जर्नल वाश करवाया, और उसके बाद यानी कि उन्होंने सारी ये सीटें वगैरह जो सी वो सब पोशिश वगैरह, ये नीचे वाला क्लीन वगैरह, ये सारा कुछ यानी कि क्लीन करवाया दोबारा, यानी कि वाश करवाया सारा। तो इंजन भी वाश किया और उसके बाद ये प्रॉब्लम आई है। तो अभी देखते हैं उसके रिलेटेड, यानी कि जिस तरह ये लग रहा है इस तरह, तो ऐसा ही लगता है कि कोई ना कोई मेन करंट की तरफ जाता है जहन हर बंदे का ही तकरीबन। तो यानी कि मेन करंट कोई मिसिंग है, या फिर बीसीएम का प्रॉब्लम हो सकता है, इस तरह इसी रिलेटेड ही जहन हमारा जो माइंड जा रहा है। तो बहरहाल देखते हैं। तो बाकी बाहर चलते हैं और आपको बाहर से भी दिखाते हैं कि बाहर से भी सारे फ्यूज़ बॉक्स जो से वो सारे खुले हुए हैं, और सारे यानी कि डिटेल चेकिंग जो सी वो हो चुकी है कि इसके अंदर यानी कि फ्यूज़ बॉक्स फ्यूज़ के रिलेटेड, यानी कि करंट के रिलेटेड जो सी वो डिटेल चेकिंग हो चुकी है। तो लेकिन हम भी देखते हैं और करते हैं। फॉल्ट जो सा वो बहुत इंटरेस्टिंग है, मज़े वाला है, तो करते हैं इंशाल्लाह। जी फ्रेंड्स, तो अभी हम आ चुके हैं बाहर, और बाहर देखिएगा, बाहर भी ये सारा कुछ खुला हुआ है, ठीक है। ये फ्यूज़ बॉक्स वगैरह यानी कि डिटेल चेकिंग हुई है कि असल में होता ये है कि बाज़ औक़ात फ्यूज़ की पिन या रिले की पिन नीचे हो जाती है, तब भी इस तरह के मसले मसाइल आते हैं। ये चीज़ें सारी देखने वाली होती हैं, ठीक है, जो कि सारी डिटेल चेकिंग पहले ही हो चुकी है, यानी कि नीचे से पिन वगैरह भी बाज़ औक़ात हो जाती है। तो ये चेकिंग सारी जो सी वो हो चुकी है। और एक फ्यूज़ बॉक्स इधर है जिसमें एसेसरी की रिले भी है, यानी कि इसके ये वाली, यानी कि इसके एसीसी जिसे हम बोलते हैं, हाफ स्विच बोलते हैं, इसकी रिले भी है। तो इसमें यानी कि हमें करंट के रिलेटेड कोई ऐसी कोई चीज़ जो सी वो नहीं मिली। तो ये इसका ईसीएम पड़ा हुआ, ये भी ठीक है, इसका भी प्रॉब्लम मतलब इसके रिलेटेड तो है ही नहीं ना। फॉल्ट तो हमारा वो बीसीएम के रिलेटेड है, बीसीएम के आगे पीछे है, यानी कि बीसीएम के ऊपर अगर कोई करंट वगैरह मिसिंग होगी, बीसीएम को करंट नहीं मिलेगा, तब भी इस तरह का फॉल्ट आ सकता है। या फिर बीसीएम के साथ बातचीत ना हो किसी की, मतलब वो भी हम चेक करेंगे, भी आपके साथ ही चेक करेंगे और देखते हैं। सबसे पहले स्कैनर लगाते हैं, अटैच करते हैं और देखते हैं कि कम्युनिकेशन हो रही है उसके साथ, या फिर अभी आप बोलोगे कि गाड़ी का स्विच तो ऑन नहीं है, तो कम्युनिकेशन हम कैसे करेंगे। तो वो भी आपको शेयर करते हैं आपके साथ कि हम कैसे कम्युनिकेशन कर सकते हैं, गाड़ी का स्विच ऑन हम कैसे कर सकते हैं आसानी से, बिल्कुल आसानी से। जी फ्रेंड्स, तो अभी हमें करना है गाड़ी का स्विच ऑन, और गाड़ी को करना है स्कैन, और देखना है कि हमारे किन किन मॉड्यूल के साथ कम्युनिकेशन हो रही है और बीसीएम के साथ हो रही है कि नहीं। असल मेन मकसद हमारा बीसीएम है, ठीक है। बीसीएम यानी कि हमारा अभी काम नहीं कर रहा जो कि उसे करना चाहिए। तो ये देखें, अभी ये भी फ्यूज़ बॉक्स इधर से भी अंदर से भी अच्छे से देखा हुआ, सारा खोला हुआ है, यानी कि डिटेल चेकिंग जो सी हो चुकी है। और हम भी देखेंगे, अभी भी देखते हैं बाद में, लेकिन जो स्कैनिंग अभी वो देखते हैं और अपने ही तरफ से जज करते हैं कि क्या फॉल्ट हो सकता है, ठीक है जी। तो ये आप देखिएगा कि ये इसका जो कपलर है, अभी हमें स्विच ऑन करना है। तो ये जो इसका ओबीडी ग्रिप है, ओबीडी 2 इसे बोलते हैं। तो इसके अगर आप देखें तो
या पैसे पकड़े ना इसे, यानी कि ये बड़ी वाली साइड जो सी ऊपर करें तो इधर से ये एक शुरू हो रहा है, ठीक है। तो यानी कि ऊपर लिखा होता है, अगर आपको सही से जज नहीं हो रहा तो आप ऊपर देख सकते हैं, ठीक है जी। तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 से फिर आगे 9 10 11 12 13 14 15 16, ठीक है। 16 तक होते 16 वायरें। 16 वायर का ग्रिप होता है, मतलब 16 वायर 16 पॉइंट होते हैं, लेकिन 16 वायरें टोटल नहीं होती। तो ये 3 और ये उसके नीचे कौन सी बनती है, 3 और फिर ये 8 और 9 और 10 नंबर जो सी, यानी कि ये दोनों इसकी प्रोटोकॉल की हैं, ठीक है। इसे हम प्रोटोकॉल ही बोलते हैं। और उससे आगे अगर हम आए तो 4 और 5 जो सी वो ग्राउंड है, जैसे कि ब्लैक आपको समझ आ रही है। और उसके बाद ये दोनों जो सी है 6 और उसके नीचे जो सी वो हमारी 14 नंबर वायर जो सी वो दोनों कैन की वायर हैं, ठीक है जी। तो उससे आगे अगर हम आए तो ये हमारी रेड वायर जो सी ये हमारी के लाइन है, ठीक है जी। और उसके बाद ये हमारी जो सी है लास्ट वाली 8 नंबर वायर जो सी ये हमारी इग्निशन की वायर है, ठीक है। और ये हमारी जो वायर है नीचे, ये हमारी 16 नंबर वायर बनती है। तो इसमें हर बंदे को पता है कि करंट होती है, ठीक है। तो अभी हमें करना क्या है, इग्निशन स्विच ऑन करने के लिए हमें ये जो 8 नंबर वायर है इसके ऊपर करंट देनी है, डायरेक्टली करंट देनी है। आप बैटरी से भी दे देंगे तो स्विच ऑन हो ही जाएगा। तो ये भी यानी कि हमारे पास अभी ये अवेलेबल है, अभी करंट हमारे पास है इधर ही। तो हम क्या करेंगे, हम इधर से ही इसे करंट देंगे, इसे इधर से ही ऐसे ही टच कर देंगे, ठीक है, आपस में। यानी कि आप इधर से भी, सॉरी अजान हो रही है अभी फ्रेंड्स। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमने 16 नंबर और 8 नंबर को जो सा आपस में टच कर दिया है, क्योंकि 16 नंबर के अंदर करंट है और दूसरी तार जो 8 नंबर है वो हमारी इग्निशन की वायर है। तो इधर हमें करंट चाहिए थी, तो हमने 16 से ही उठा के उसे दे दी, ठीक है। तो आप इग्निशन देख सकते हैं कि हमारा इग्निशन स्विच यानी कि मीटर के अंदर लाइटें जो सी वो आ गई हैं। लेकिन इसमें सिर्फ यानी कि लाइटें ही आएंगी, गाड़ी बाकी स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। तो इसका बहुत बड़ा फ़ायदा ये है कि मतलब अगर आप बीसीएम वगैरह इसका जो जब आप लगाते हो, नया लगाते हो, तो प्रोग्राम करने के लिए इसे गाड़ी को एक्टिव होना, यानी कि इसके कैन सिस्टम का एक्टिव होना, कैन का जागना, कैन का सही अपनी रूटीन में चलना ज़रूरी है। तो उसके लिए स्विच ऑन का ऑन होना ज़रूरी है, स्विच का ऑन होना ज़रूरी है। तो उसके लिए इस तरह हम आप जब स्विच ऑन करेंगे तो कैन आपकी एक्टिव हो जाती है। तो इस तरह आप कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी भी ये देखें, अभी हम यहाँ से उतारते हैं इसे तो गाड़ी का स्विच जो सा वो ऑफ हो जाएगा। तो ये काम आप सिर्फ जो सा ना वो आप ये देखें, अभी हमने किया तो वो गुड बाय बोल गया, ठीक है जी। तो ये हमने वायर अलहदा कर दी। अच्छा, तो ये काम आप सिर्फ जो सा ना वो निशान में है, निशान में 8 नंबर वायर आपको मिल जाएगी। 8 नंबर वायर को आपने करंट देनी है, कहीं से भी दे दो, ठीक, आसान है और आसानी से मतलब आप कर सकते हो हर बंदा। यानी कि नॉर्मली 8 नंबर को आप 16 नंबर के साथ इधर से जो जंप कर दें बस सीधा, ये दोनों पॉइंट जो उनसे, तो आपका स्विच ऑन हो जाएगा और आप प्रोग्रामिंग जो उनसे कर सकते हैं। या फिर इस तरह के अगर कई मसले में है तो आपके लिए आसानी है। तो अभी स्कैनिंग करते हैं और देखते हैं, स्विच को ऑन करते हैं। जी फ्रेंड्स, तो अभी सिलेक्शन वगैरह मैंने कर ली है, तो अभी देखते हैं स्कैनिंग के ऊपर लगाते हैं इसे, जैसे करते हैं सिस्टम टोपोलॉजी के ऊपर देखेंगे, हमें सारा क्लियर हो जाता है कि अभी हमारा स्कैनर जो है वो किस मॉड्यूल के ऊपर है, किस मॉड्यूल को स्कैनिंग कर रहा है, किस मॉड्यूल के साथ अभी बातचीत कर रहा है। तो यहाँ से हम सिस्टम डायग्नोस के ऊपर लगाते हैं। ये देखें अभी ECM को कर रहा है, तो देखते हैं कि ECM को करता है या फिर छोड़ देता है। देर लगाएगा, जितनी देर लगा रहा है लग रहा है कि नहीं करेगा। इसके बाद ABS के ऊपर आएगा शायद। ये देखो छोड़ गया, अभी ABS के ऊपर आया है। ABS को देखते हैं करता है कि नहीं। तो फिर वीडियो यहाँ पे स्किप करता हूँ और बाद में जब कंप्लीट स्कैनिंग हो जाएगी तब दिखाते हैं और देखते हैं कि क्या किन किन मॉड्यूल को उसने किया है। जी फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं गाड़ी का स्विच हमारी ऑन है और ठीक है। और इसने जो सी वो सिर्फ IPDM को जो सा रीड किया है,
ठीक है, उसके साथ उसकी बातचीत हो पाई है, बाकी किसी के साथ उसकी बातचीत नहीं हुई। और इसके अंदर भी कोई DTC नहीं है। ठीक है, आप देख सकते हैं, यानी कि अगर DTC हो तो इधर आ जाता, लिखा हुआ अगर नो DTC। ठीक हो गया, तो यानी कि किसी के साथ भी कम्युनिकेशन नहीं हो रही है, हमारे BCM के साथ भी कम्युनिकेशन नहीं हो रही, यानी कि हमारा अभी हमें यहाँ पे समझ आ जाती है कि हमारे कैन के रिलेटेड जो था कोई फॉल्ट है इसके अंदर, मॉड्यूलों के साथ किसी के साथ कम्युनिकेशन ही नहीं हो रही। तो अभी हम देखते हैं, उसे चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, क्या निकलता है, उसके साथ मगजमारी करते हैं कैन के रिलेटेड। जी फ्रेंड्स, तो काफ़ी मेहनत के बाद, डिटेल चेकिंग के बाद हमें फॉल्ट जो सा मिल गया, गाड़ी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है। ठीक है जी, तो अभी हम इससे पहले कि आपको फॉल्ट की तरफ लेके जाएं, तो हम BCM के कपलर उतारते हैं, इसके फीशे जो उनसे ये जो इसके ग्रिप है, और इनमें चेक करते हैं कि मेन करंटें और अर्थ कितने आ रहे हैं, और किस किस फीशे में मतलब किस किस ग्रिप के अंदर कितनी अर्थ करंट जो के आ रही है डायरेक्टली, ताकि अगर हमारे पास इस तरह का कोई फॉल्ट आया तो हमें BCM का कम से कम हम उसके अर्थ करंट जो थे वो पूरे कर सकें। तो इस तरह अगर आप के पास वीडियो होगी तो आप इसे यानी कि आसानी से इसे चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। अभी हमें श्योर है कि हमारे BCM के ऊपर जो सी वो अर्थ करंटें जो थी वो सब पूरी है। जी फ्रेंड्स, तो BCM हमने उतार दिया इसका। ठीक है, इसे रखते हैं बाहर। तो BCM को डिस्कनेक्ट करने का मकसद यही है कि जब हम चेकिंग करें तो इसके ऊपर हमें यानी कि जो डायरेक्ट अर्थ करंट है उन्हीं का ही पता चले, मतलब उसके आउट में भी यानी कि जब हम BCM को अटैच कर देंगे तो आउट में भी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से निकलेगा, तो वो यानी कि हमें डिस्टर्ब जो सा वो ना करे। तो हम चेक करते हैं सबसे पहले मेन फीशे में, तो इसमें कितनी करंट और कितने अर्थ आ रहे हैं। ठीक है जी फ्रेंड्स, तो हम चेकिंग करेंगे अपने इस टेस्टर से, जो कि हमें जिधर करंट होगा करंट बताएगा, और जिधर अर्थ होगा ग्राउंड होगा उधर ग्राउंड ही बताएगा। ठीक है, तो हम टेस्टिंग शुरू करते हैं और चेक करते हैं कि मेन फीशे में हमारे में क्या चीज़ आ रही है। और ये पहली बार में ये ग्राउंड बता रहा है। अभी टेस्टर की अकेला और वीडियो जो सी वो बना रहा हूँ, तो यानी कि अभी ये बीप जो सी ये ग्राउंड की है, इधर ग्राउंड है इसके। अगर आप इस तरह फीशा पकड़ के शुरू करते हो, मोटी वायर है ऊपर और नीचे ब्रीक है, ग्राउंड है, और उससे आगे 12 वोल्ट है। ठीक है जी, और उससे आगे कुछ भी नहीं है, फ्री है, और ये भी फ्री है, और इससे आगे ये भी 12 वोल्ट है, और फिर ये भी 12 वोल्ट है। यानी कि इसके अंदर 3 करंटें मिल गई हमें, एक ग्राउंड मिल गया ऊपर वाली लाइन में। तो इससे नीचे वाली में, इसमें पहली में कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें ग्राउंड है। ठीक है, ये उधर से 3 छोड़ के इसमें ग्राउंड है, इससे आगे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। इधर हमें मिल गया, यानी कि इधर से 2 छोड़ के इधर 12 वोल्ट है, तो इससे आगे कुछ नहीं है, फ्री है, और फिर ये भी फ्री है। यानी कि इसमें हमें कितनी करंटें मिल गई, यानी कि जो अभी जितनी भी मिली हैं आपने सब देखा है। तो उसके बाद हम आगे दूसरे फिशों में चेक करते हैं, दूसरे कपलर में। तो उसके लिए हमें वो दूसरी चीज़ लेनी पड़ेगी, बरीक, क्योंकि उसकी पिन्ने जो उनसे वो बहुत बरीक है। इस तरह हम अगर मोटी पिन डालेंगे तो वो ख़राब हो सकती है। तो चेकिंग शुरू करते हैं, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। जहाँ पे आएगी बीप की आवाज़ आ जाएगी। ये शीशा हमने यानी कि लॉक वाली साइड इधर मेरी तरफ है, ठीक है, ये इस तरफ। हर शीशे में करंट है, अर्थ करंट मिलेगा। ठीक है, ये भी इसमें इधर से दो दो चार और छठी वायर में, यानी कि इधर से छठी वायर जो है उसके अंदर 12 वोल्ट है। ठीक है जी, और उससे आगे साथ वाली में, यानी कि इधर से 5वीं वायर जो है उसके ऊपर भी 12 वोल्ट है डायरेक्ट। ठीक है जी, तो 2 लेने इसकी, दूसरी में चेक करते हैं। ये इधर हमें मिल रहे हैं 4.4 वोल्ट, यानी कि 5 वोल्ट के करीब। ये नीचे से एक से दूसरी वायर जो सी से आगे कुछ नहीं है,
फिर ये अंदर से फ्री है, मुझे नज़र आ रही है और मैं उन्हें छोड़ रहा हूँ। ठीक है, इसमें हमें ग्राउंड नहीं मिला कोई भी, हमें करंटें ही मिली हैं। ओके हो गया जी, ये कलर भी आप याद रखें, ये कलर हो गया। और उसके बाद ये वाला फिशर उठाते हैं, ये भी इसका भी जो लॉक सिस्टम है वो मेरी तरफ है। ठीक है जी, तो इधर से ही ऊपर से शुरू करते हैं। ये जी इधर 12 वोल्ट मिले हमें। ठीक है, ये जो कट आपको नज़र आ रहा होगा ये वाला, ठीक है, इसके इधर से अगर आप गिने तो 2 2 4 और 2 6 2 8 और 10वीं वायर जो उनसे बन रही है। ठीक है जी, 12 वोल्ट इसके ऊपर। किसी भाई ने ये यानी कि नहीं देखने होंगे तो ये स्किप कर सकता है वीडियो, मसला नहीं है। तो इसके ऊपर ग्राउंड है, ये ग्राउंड आ रहा है इधर से 2 2 4 2 6 और 7वीं वायर जौन से, इसके ऊपर भी दोनों ग्राउंड इकट्ठे हैं, ये भी ग्राउंड है और ये 12 वोल्ट है। अभी शायद आपको सही से समझ ना आ रही हो। और ये भी ग्राउंड है लास्ट वाली। ओके, तो अभी हम चलते हैं नीचे वाली लाइन में जो लॉक वाली साइड है। इसके अंदर हमें ग्राउंड मिला है जो कि 2 2 2 4 2 6 2 8 10 और 11 नंबर वायर जो यानी कि इधर से जो 11 नंबर वायर है उधर नीचे वाली लॉक वाली साइड पे ग्राउंड है उसके में। तो इससे आगे इधर हमें 9 वोल्ट मिले, 9.4। ठीक है, ये इधर से हम दूसरी तरफ से देखें तो 2 2 4 2 6 और 5 7वीं वायर जो हमसे बन रही है दूसरी तरफ से, इधर से ब्लैक कपलर है। इसमें कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। इसमें हमें फ्रेंड हल्का सा करंट मिला है 0.6। इधर से 2 नंबर जो वायर है नीचे वाली लाइन में, इसमें भी हमें वही मिला है 0.6। तो अभी चेक करते हैं, ये मेन वाला हमारा हो गया और ये दोनों भी हो गए और ये फिश 2 फिश रह गए, 2 कपलर सॉरी फिश है। तो ये इसका कट वाली साइड ऊपर वाली तरफ है, तो वहाँ से शुरू करते हैं। इसमें पहले में ही ग्राउंड मिल गया हमें। इससे आगे ये भी ग्राउंड मिल गया हमें, यानी कि 2 2 4 और 5 नंबर वायर जो है उधर से बन रही है, उधर से इधर तक 5 नंबर जो वायर है उसमें भी ग्राउंड है। वीडियो ज़्यादा लेंथी हो रही है, मैं पहले भी बोल चुका हूँ, अगर किसी भाई को ये चीज़ नहीं चाहिए तो वो कर सकता है। वालेकुम सलाम, मुदस्सर दाखिल। तो ये वायर जो हमारी इसमें हमें 12 वोल्ट मिल रहे हैं। ठीक है जी, ये इधर से 2 2 4 और 2 6 नंबर वायर जो उनसे, इसमें जो 4 नंबर वायर बन रही है इसमें अर्थ है, ग्राउंड। ठीक है जी, तो इसी तरह जल्दी से चेक करते हैं सारी। अच्छा जी, ये हमें 12 वोल्ट मिल गए इधर नीचे वाली लाइन में, लॉक ऊपर है और दूसरी वाली नीचे वाली लाइन जो हमारी अभी हमारे सामने है, इसमें इस तरफ से लॉक ऊपर करके इस तरफ से 3 नंबर वायर जो है इसके ऊपर ग्राउंड यानी कि सॉरी करंट है 12 वोल्ट। और ये लास्ट में
ग्राउंड है। मेरा ख्याल है इसके ऊपर भी साथ ही ग्राउंड भी था। ये दोनों लास्ट वाली ग्राउंड है। जी फ्रेंड्स, तो ये हमारा बच गया लास्ट कपलर जो सा, ये इसका भी लॉक वाली साइड ऊपर है। और इधर से हम शुरू करते हैं। तो पहली में हमें 12 वोल्ट मिल गए और इससे आगे हमें वायर नंबर बन रही है जी 2 और 4 और 2 6। उधर से 6 नंबर वायर जो से इसमें फिर करंट है 12 वोल्ट, और उससे आगे 6 नंबर और फिर 7 नंबर जो से इसमें भी करंट है 12 वोल्ट। और इधर से एक छोड़ के 2 नंबर में जो सी वो ग्राउंड है, और लास्ट में भी ग्राउंड है। और नीचे वाली लाइन में आते हैं, इसमें भी ग्राउंड है और ये फिर ग्राउंड है। ये चारों कार्नर वाली ग्राउंड है। क्या जी, तो इसमें भी ग्राउंड है। ये नीचे वाली लाइन में इधर से 1 2 और 3, और ये दोनों में कुछ नहीं है, यानी कि डायरेक्टली कुछ नहीं आ रहा। कि ये सारे फिशे हमारे क्लियर हो गए हैं, हमारे कपलर सॉरी। तो फिर अभी चलते हैं हम अपने सही फॉल्ट की तरफ जो हमारी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले तो BCM को अटैच करते हैं, BCM लगाते हैं इसके साथ। जी फ्रेंड्स, तो जो हमारा फॉल्ट था वो हमारा BCM के रिलेटेड ही था। और BCM हमारा जो कि हम अभी डिटेल इसकी अर्थ करंटें भी चेक कर चुके हैं। तो इसमें अर्थ करंटें तो हमने चेक कर ली, मतलब वो तो हमें श्योर हो गया कि जब गाड़ी स्टार्ट होगी तो हमें श्योर हो गया कि यानी कि सही है, आ रही हैं सारी, तो उनका प्रॉब्लम नहीं है। और तब ही मैंने आपके साथ शेयर किया कि कितनी अर्थ करंटें आनी और कौन कौन से कपलर में किस किस पॉइंट के ऊपर है। ठीक है, तो यानी कि वो अर्थ करंटें तो आ गई। तो बाकी कम्युनिकेशन जो करवानी होती है वो तो कैन सिस्टम ने करवानी है ना। कैन के ज़रिए ही कम्युनिकेशन होनी है, बातचीत होनी है एक मॉड्यूल के दूसरे मॉड्यूल से। और फिर हमारा जब हम अपना स्कैनर अटैच करते हैं तो वो भी बेसिकली इन मॉड्यूलों के साथ एक मॉड्यूल ही बनता है। यानी कि ये मॉड्यूल जैसे ही आपस में बात करते हैं ऐसे ही हमारा स्कैनर भी उनके साथ अटैच हो जाता है, तो उनके साथ बातचीत करना शुरू कर देता है। लेकिन हमारे स्कैनर में ये होता है कि हमें जो सा वो एग्जैक्ट पता चल जाता है, हमें रीडिंग आ जाती है, मतलब उसकी जो हमें लाइव डाटा मिल जाता है, जिसे हम रीड डाटा स्ट्रीम बोलते हैं। मतलब एक्चुएशन टेस्ट हो जाते हैं, प्रोग्रामिंग हो जाती है, उसके थ्रू हम फिर बहुत सारे काम करते हैं, हमें DTC मिल जाते हैं। तो वो भी हमारा मॉड्यूल ही, जैसे कि अभी BCM है, यानी कि ये मानो कि हमारा BCM अभी बातचीत नहीं कर रहा, मतलब इसके अंदर प्रॉब्लम है। जैसे कि हमारे स्कैनर के अंदर कोई प्रॉब्लम हो तो वो बातचीत नहीं करता। तो इसके कैन के रिलेटेड और कैन की वायरें जो मैंने ये साइड पे की हुई हैं, ठीक है जी। तो ये दोनों कैन की वायरें और इसके ऊपर जो सी है वो कैन सिस्टम जो सा वो सही नहीं चल रहा, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी का स्विच ऑन नहीं हो रहा, हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है जी, ये मैं भी आपको चेक करवाता हूँ। ठीक है, ये दोनों एक कैन लो की और एक कैन हाई की है। ठीक है, तो ये भी मैंने इसको अटैच किया है, तो ये 0.4 बता रहा है, तो जो कि बिल्कुल रॉन्ग है। और दूसरे में वोल्टेज जोन से वो 0.4 ही बता रहे हैं, यानी कि दोनों में बराबर आ रहे हैं, जबकि ये बराबर नहीं होते। इसके ऊपर भी फ्रेंड मैं एक डिटेल वीडियो जोन सी वो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा बनाऊँगा, बल्कि टाइम ही इस तरह का होता है कि टाइम ही नहीं मिलता। ये वीडियो भी जोन सी वो फॉल्ट के ऊपर ही बनती है, तो अलहदा वीडियो बनानी जोन सी वो ज़रा मुश्किल है क्योंकि टाइम की किलर की वजह से। तो फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि कैन के ऊपर जोन सी एक वीडियो जोन सी डिटेल वीडियो हो कि हम कैसे उसे ओहम में कैसे चेक कर सकते हैं, कितने ओहम, यानी कि हमें उस कैन लो और कैन हाई में हम चेक करें तो कितने ओहम हमें मिलेंगे। और वोल्टेज में अगर हम चेक करें तो वोल्टेज में क्या सीन होता है और वोल्टेज कितने होते हैं, क्या सीन है। जैसे कि अभी नॉर्मली आपको थोड़ा सा बता दूं कि कैन लो के ऊपर आपको, कैन लो वाली वायर उसके ऊपर आपको 1.5 से 2.5 के अंदर अप डाउन होते हुए वोल्टेज मिलेंगे, और कैन हाई के अंदर आपको 2.5 से 3.5 के अंदर वोल्टेज मिलेंगे अप डाउन होते हुए। यानी कि जब आप इन दोनों को
यानी कि इकट्ठा करें, जमा करें, तो आपके पास 5 वोल्ट आने चाहिए। ठीक है जी। तो अच्छा, तो अभी हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे कि हमारी इधर कैन जो उनकी वो कैन सिस्टम हमें हमारा सेट हो जाए। तो प्रॉब्लम कैन की है, तो कैन के रिलेटेड अभी हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें चेक करनी पड़ेंगी, जो कि यानी कि हर मॉड्यूल, किसी भी मॉड्यूल में से मसला आ सकता है, बन सकता है। तो इसका कैन गेटवे मॉड्यूल भी है, तो उसकी तरफ भी हम नहीं जाएंगे, क्योंकि हमें फ़िलहाल गाड़ी को स्टार्ट करके आपको दिखाना है, और फिर बाद में हम उसे जो सा प्रॉपर उसकी जो प्रॉपर मसला है उसे ट्रेसेंगे और उसे हल करेंगे इंशाल्लाह। तो लेकिन जो आपको दिखाना मकसद है कि इस तरह भी ये प्रॉब्लम भी आती है गाड़ी में, वो अभी हम आपके साथ शेयर कर देते हैं, आपको दिखा देते हैं कि हम ऐसे इसे कैसे हल कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमारे पास है, तो हम इसे कैन को क्या करेंगे अभी। तो अभी हम फ्रेंड्स क्या करेंगे कि हमारे ये जो हमारा OBD है, ठीक है, तो यहाँ पे कैन जो सी वो सही चल रही है। ये तो 2 16 और 8 हो गई, और ये जो हमारी 2 वायरें कैन की, ठीक है। अभी ये कलर भी देखें सेम है। तो अगर आपको मॉड्यूल के ऊपर समझ नहीं आ रही कि कैन, वैसे तो कैन की जो वायरें होती हैं उनको आपस में यानी कि बल दिए होते हैं एक दूसरे के साथ, तो आपको समझ आती है कि ये कैन की है। और ऐसे अमूमन कुछ सेंसरों की भी वायरें होती हैं जो कि इस तरह आती है। लेकिन अगर आप OBD के ऊपर चेक कर लें कि उसके कैन की वायरें जो सी हैं, कैन लो और कैन हाई की, किन कलर में है, और ज़्यादातर गाड़ियों में जो इधर कलर आपको मिलेगा, हर मॉड्यूल के ऊपर वही कलर आपको मिलेगा। कुछ गाड़ियों में डिफरेंट भी हो जाता है बाद में, मतलब कैन गेटवे के आगे जो कैन कंट्रोलर है, तो कैन गेटवे बहुत सी गाड़ियों में सेपरेट आता है, और कुछ में BCM कंट्रोल कर रहा होता है, मतलब कुछ में जो इस्तेमाल शुदा मॉड्यूल है वो वही कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो कुछ में ये सेपरेट, ज़्यादातर सेपरेट आता है, सेपरेट मॉड्यूल होता है जो कि कैन सिस्टम को कंट्रोल करता है। और कैन सिस्टम को कंट्रोल क्या करता है, मतलब जो मुख्तलिफ़ तरह की मुख्तलिफ़ स्पीड्स की कैन चल रही होती है, वो उसको कंट्रोल करने के लिए बेसिकली लगाया जाता है। अच्छा, तो ये बातें सारी इंशाल्लाह हम अपनी जो वीडियो बनाएंगे उसमें डिस्कस करेंगे। तो अभी हमें क्या करना है, हमें इधर से कैन लो और कैन हाई को दोनों को उठाना है और उधर लगाना है BCM के साथ, यानी कि इधर से हम वायरें लगाएंगे। और ये वायर मैं ले चुका हूँ, ठीक है। ये ब्रिक की वायर जितनी ब्रिक है, यानी कि आपको बताया कि 5 वोल्ट, ठीक है। तो 5 वोल्ट दोनों मिला के बनते हैं, तो 2.5 वोल्ट 3 वोल्ट के ऊपर ये वायर कुछ भी बेहतरीन है। तो यहाँ से हम उठाएंगे और अटैच करेंगे अपने BCM के साथ, ठीक है जी। कलर के साथ, कलर आपने लगा देना है चेक का, अगर आप नहीं भी कर सकते तो हम तो चेक करके लगाएंगे, और बाकी इंशाल्लाह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, बनाएंगे वीडियो इसके ऊपर। तो फिलहाल हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं, कैन इधर से उठा के उधर लगा के, यानी कि इधर हमें हमारे पास कैन सही चल रही है। जी फ्रेंड्स, तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि आपने देखा कि अभी ये हमने कैन की वायरें जो सी, जैसे मैंने आपको बताया, हमने लगाई, कैन लो और कैन हाई दोनों उठा के दी हैं वहाँ से। तो ये भी आपको बीप की आवाज़ भी आ रही होगी, ये तब ही आती है कि जब वो गाड़ी स्टार्ट का बोल रहा है, डोर वगैरह खुला हो या कोई भी इस तरह का सीन हो। तो ये भी अटैच है, ठीक है। कैन की वायरें हमने अटैच की हुई। तो ये भी स्विच हमने जो ऑन किया था, हम ऑफ़ कर देते हैं यहाँ से। बस तो हमारा ऑलरेडी जो था वो सेट हो गया, ठीक है। यहाँ से इसे ऑफ़ करते हैं, निकालते हैं, अलग कर देते हैं वायर को, और फिर गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करके मैंने भी अभी नहीं देखा, यानी कि स्टार्ट सेल्फ लगा के नहीं देखा। तो आपके साथ ही इंशाल्लाह सेल्फ देते हैं गाड़ी को, इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट होगी, अगर बैटरी हमारी जो साथ देगी, ठीक है। तो ये हमने अलग कर दिया। अभी मीटर को हम करते हैं सामने, ठीक है जी। ये देखें आप, अभी लाइट को साइड पे करते हैं, ठीक है। ये देखें, ये अभी डोर खुला बता रहा है, और अंदर जो माइलेज है जो सी, मतलब जितनी गाड़ी चली है वो बता रहा है किलोमीटर। तो स्विच के अंदर लाइट भी आ रही है, ठीक है। तो अभी चाबी हमारे पास ही है, ठीक है जी। गाड़ी का स्विच जो सा वो ऑन हो गया, और ये ऑफ हो गया, गुड बाय। तो अभी हमें बता रहा है, कह रहा है कि पी के ऊपर करके जो सा वो उसे सेल्फ दो गाड़ी को। तो हम देते हैं गाड़ी को सेल्फ। अभी हमारा मसला जो है वो क्लियर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये देख, गाड़ी की बैटरी तबाह है यार, गाड़ी की बैटरी जो होती है वो डेड है। तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह फॉल्ट हमारा जो क्लियर है। अभी बैटरी नहीं है, बैटरी होगी तो
बैटरी जो सी वो कुछ चार्ज वाली लगाते हैं इसके साथ, और इंशाल्लाह इसे क्लियर करते हैं। तो बाकी ये वायरें मैंने अभी माहिर से डाली हैं, लेकिन इसका जो एग्जैक्ट फॉल्ट जहाँ पे है, जो मसला है कैन के रिलेटेड, वो इंशाल्लाह क्लियर करेंगे। तो कोशिश करेंगे कि जो ओरिजिनल फॉल्ट है उस तक पहुँचा जाए, तो उसे वहाँ से क्लियर किया जाए। ठीक है, जिसके लिए बहुत मेहनत की है दूसरे लोगों ने, भाइयों ने। तो यानी कि ये सारी दोबारा फिर खोल दी। उन्होंने बोला कि भाई अब आपकी फ़िटिंग में प्रॉब्लम है, आपने कहीं से जो वायर वगैरह जो उनसे ना, वो अभी देखें हमें जो ओरिजिनल फॉल्ट तो नहीं मिला, लेकिन हमने जो साइड से कर आके हमने गाड़ी को स्टार्ट कर दी है। गाड़ी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह अभी स्टार्ट है। अभी स्टार्ट तो नहीं हुई क्योंकि हमारी बैटरी डाउन है, डेड है। ठीक है जी, तो बैटरी लगाते हैं साथ इसके और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। जी फ्रेंड्स, तो वीडियो जो सी बहुत लंबी हो चुकी है, तो मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द इसी तरह की किसी टेक्निकल और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासर हो।